A very good morning to all of you. Today we are going to continue our chapter Parties and Party System in India. Under this topic, we will discuss bi-party, multi-party and coalition system. So let us start the topic. Bi-party system, it is that two-party system in which two major political parties or alliances dominate the political landscape. From the side of the constitution, Constitution allows other parties to emerge. ऐसा नहीं है कि Constitution permission नहीं देता. Constitution बाकी parties को भी emerge करने की permission देता है. But there is a polarization in the political field. The people, they either vote for the A party or for the B party. And third party doesn't see any supporter. That is why third party exists तो करती है. लेकिन उसके कोई supporter ना होने के कारण it becomes insignificant. For example, in United States, there is bi-party system, Republican and Democrats. Now, within a few months, the presidential elections of United States are coming. You must keep an eye on the campaign issues and turn off events because that will be very important for you if you are going to study political science after 12th. Because there is sometimes it has been asked that what is the difference between the presidential form of government in United States and parliamentary system in India. So bi-party system mein do parties exist karti hain aur there is polarization logon ka issues they at any point unke logon ka jo support hai wo A party ya B party dono mein se kisi ek ki taraf hota hai. Aisa nahi ki third party exist nahi karti. Third party एग्जिस्ट करती है लेकिन उसके इतने ज़्यादा सपोर्टर्स नहीं होते हैं. एंड दीज टू पार्टीज या तो पार्टीज होंगी या उनके अलायंसेस होंगे. दे होल्ड मेजॉरिटी इन द लेजिस्लेचर एंड द मेजॉरिटी और द गवर्निंग पार्टी इज द रूलिंग पार्टी. द पार्टी विच गेट्स द पार्टी और अलायंस विच गेट्स द मेजॉरिटी इट इज़ द गवर्निंग पार्टी. एंड ऑन द अदर हैंड द पार्टी विच इज़ नॉट गेटिंग मेजॉरिटी इट इज़ द माइनॉरिटी और ऑपोजिशन पार्टी. The Indian politics, for the time being, we can discuss the politics of India. That bi-party system was seen from 1977 to 80. जैसे कि पहले की slides में आपको बताया गया है कि 1967 में इंदिरा गांधी को less majority मिली थी. But afterwards, in 1971, she gave the very important slogan, and she swept the elections. 73-74 तक आते आते थिंग्स बहुत चेंज हो जाती हैं. और 75 से 77 में इंडिया में इमरजेंसी इम्पोज की जाती है इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के द्वारा. तो ये मेन रीज़न होता है 1977 में इंदिरा गांधी और कांग्रेस पार्टी की डिफीट का. और इसके लिए हम इस मैप को स्टडी कर लेंगे. इस मैप में जनता पार्टी इज शोन इन द green color. They swept the votes in the northern part of India and Congress is in minority in many of the states. 1977 के elections में Congress party की हार होती है और कई जगहों पर जनता पार्टी नॉट जनता दल जनता पार्टी विजयी होती है. तो उस समय हम इंडिया में बाई पार्टी सिस्टम देखने को मिलता है. एट प्रेजेंट भी देखें हम तो NDA और UPA ये दोनों political parties हैं. that is National Democratic Alliance and United Progressive Alliance. Bi-party system can also be first seen in India in from 1999 to 2004. ऐसा नहीं है कि regional party exist नहीं करती हैं but ये exist ज़रूर करती हैं लेकिन उनका इतना important नहीं होता. third party exist ज़रूर करती हैं और regional parties they either join NDA और UPA. दे ईदर ज्वाइन पार्टी नंबर ए और पार्टी नंबर बी. जो बाई पार्टी सिस्टम है ये कॉन्स्टिट्यूशनली इमर्ज नहीं होता. कॉन्स्टिट्यूशन हमारा इंडिया का मल्टी पार्टी सिस्टम को सपोर्ट करता है क्योंकि बहुत सारी पार्टीज को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया रिकॉग्निशन देता है. लेकिन यह पोलिटिकली इमर्ज होता है. पोलिटिकल सर्कमस्टेंसेज इस तरह के हो जाते हैं कि लोगों का सपोर्ट
या तो एक पार्टी की तरफ होता है या दूसरी पार्टी की तरफ होता है. तो कॉन्स्टिट्यूशनली इंडिया इज़ अ मल्टी पार्टी सिस्टम वेयर देयर इज प्रेजेंस ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ पोलिटिकल पार्टीज विच कम्पीट विद वन अनादर ऑन रिलेटिवली इक्वल टर्म्स. स्टेट पार्टीज में आप देखें, स्टेट्स में कई रीजनल पार्टीज हैं. रीजनल पोलिटिकल पार्टीज दे हैव अ स्ट्रॉन्ग होल्ड एंड इन मैनी स्टेट्स रीजनल पोलिटिकल पार्टीज दे हैव मेड द गवर्नमेंट्स ऑल्सो. तो एक एग्जाम्पल यहाँ पर हम रीजनल पोलिटिकल पार्टीज का एक एग्जाम्पल यहाँ पर ये भी दे सकते हैं कि जब सेकेंड टर्म के लिए अटल बिहारी वाजपेयी की गवर्नमेंट बनी थी तो एक रीजनल पार्टी के कारण ही उनकी गवर्नमेंट को गिरा दिया गया. वैन जयललिता फ्रॉम AIDMK ऑल इंडिया द्रविड़ मुनेत्र कड़गम की लीडर जयललिता ने अपना सपोर्ट वापस ले लिया तो उस समय सेंटर में ये रीजनल पार्टी के सपोर्ट से जो बनी हुई थी गवर्नमेंट सेंटर में वो गिर जाती है और इस तरह जो सेकेंड टर्म थी अटल बिहारी वाजपेयी की वो ख़त्म हो जाती है. द नेशनल पार्टी जो सेंटर में रूल करती हैं दे आर लार्जली डिपेंडेंट ऑन द सपोर्ट ऑफ द रीजनल पार्टीज एट वेरियस स्टेप्स. वेरियस पोलिटिकल पार्टीज दे जॉइन हैंड्स टू फॉर्म कॉलिशन एज सिंगल पार्टीज आर फाइंडिंग इट डिफिकल्ट टू गेट मेजोरिटीज बाई देमसेल्व्स. तो बहुत सारी रीजनल पोलिटिकल पार्टीज मिलकर भी कॉलिशन गवर्नमेंट बनाती हैं क्योंकि सिंगल पोलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी लेना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है. और मल्टी पार्टी सिस्टम इट रिफ्लेक्ट्स द डाइवर्स ग्रुप्स एंड ओपिनियन दैट गेन इम्पोर्टेंस इन द नेशनल पॉलिटिक्स. अगर लोगों के ओपिनियन में डाइवर्सिटी होगी तो मल्टी पार्टी सिस्टम उभर कर सामने आएगा. There is diversity of opinion, various groups they do not have consensus and that is why अगर वो एकमत हो जाएं तो bipolarity system आता है. लेकिन कुछ ऐसे issues पर उनकी diversification होती है, अलग अलग opinion रखते हैं लोग और इसी कारण multi-party system का जन्म होता है. तो bi-party system में polarization होता है, सारे के सारे जो opinion है लोगों का वो दो भागों में डिवाइड होता है और मल्टी पार्टी में देर इज डाइवर्सिफाइड ओपिनियन ऑन द सिंगल इश्यूज ऑन द इश्यूज ऑफ द गवर्नमेंट. पॉलिटिकल पॉलिसीज और इश्यूज पर लोग जब विभिन्नता रखते हैं, अलग अलग विचार रखते हैं तो वो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को सपोर्ट करते हैं और जब वो किसी एकमत पर पहुंच जाते हैं, कंसेंसस पर पहुंच जाते हैं तो उस समय बाय पार्टी सिस्टम का उदय होता है. नाउ वी हैव टू सी द मल्टी पार्टी सिस्टम एंड जो मल्टी पार्टी सिस्टम है ये कंसेंसस को रिड्यूस करता है. लोग एकमत नहीं होते हैं तभी वह अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को सपोर्ट करते हैं. सो दैट इज़ व्हाई द कोलिशन गवर्नमेंट जैसे कि 1967 में पहली बार संयुक्त विधायक दल बनाया गया. दिस वाज द फर्स्ट कोलिशन इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स. कोलिशन गवर्नमेंट में क्या होता है, द आइडियोलॉजीज आर केप्ट असाइड. आइडियोलॉजीज और अपने ओपिनियन और अपनी पॉलिसीज को बिल्कुल एक साइड पर रखा जाता है और कॉलिशन करके मिली जुली सरकार बनाई जाती है. और ये 1967 में जब संयुक्त विधायक दल बनाया गया तो जनसंघ, CPI, रीजनल पार्टीज इन सभी ने मिलकर गवर्नमेंट बनाई ताकि कांग्रेस को बाहर रखा जा सके. CPI और रीजनल जनसंघ सिर्फ राइटिस्ट पार्टी है, CPI लेफ्टिस्ट पार्टी है तो इनका आपस में कोई तालमेल नहीं है. लेकिन जब ऑपोजिशन मिलकर बनाते हैं सरकार तो फिर मिली जुली सरकार बनती है, दैट इज़ योर कोलिशन गवर्नमेंट. जब दो या उससे ज़्यादा पार्टीज इकट्ठे होकर गवर्नमेंट बनाती है क्योंकि किसी भी एक सिंगल पार्टी को मेजॉरिटी नहीं मिलती है तो इस कारण वो गवर्नमेंट बनाती हैं. कोलिशन गवर्नमेंट में
कुछ पॉलिटिकल पार्टीज मिलजुल कर सरकार बनाती हैं. नाउ इट इज सीन दैट देयर इज अ न्यू फीचर ऑफ अवर पार्टी सिस्टम इन कॉलिशंस दैट वेयर देयर इज नो सिंगल पार्टी एक्सेप्ट इन सम ऑफ द स्टेट्स. कॉलिशन गवर्नमेंट में कुछ स्टेट्स को छोड़कर इंडिया में बाकी सभी जगह सिंगल पार्टी मेजॉरिटी लेने में असफल रहती है और इसी कारण गवर्नमेंट कॉलिशन या मिली जुली सरकार बनाई जाती है. अगर आप ये कार्टून देखें, द कार्टून विच इज नॉर्मली आस्क्ड इन द पेपर, 1989 में जब वीपी सिंह की सरकार बनी थी, ही इज जस्ट लाइक लुकिंग हेयर जस्ट लाइक अ पपेट ओनली एंड ही वॉज इन माइनॉरिटी. तो फिर ज्योति बासु, जो कि वेस्ट बंगाल की पॉलिटिक्स में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, CPI के लीडर, उन्होंने, जो लेफ्ट फ्रंट लेफ्टिस्ट हैं, उन्होंने कहा कि हम बाहर से समर्थन करेंगे, दिल सपोर्ट द गवर्नमेंट फ्रॉम आउटसाइड. एंड ऑन द अदर साइड यू कैन रिकॉग्नाइज दिस फेस ऑफ लाल कृष्ण आडवाणी फ्रॉम BJP, दैट इज़ अ राइटिस्ट पार्टी. दे आर ऑल्सो सेइंग दैट वी विल सपोर्ट द गवर्नमेंट ऑफ VP सिंह फ्रॉम आउटसाइड जस्ट टू कीप कांग्रेस आउट ऑफ द स्क्रीन ऑफ द पोलिटिकल स्टेज ऑफ इंडिया. तो इसमें कॉलिशन गवर्नमेंट में क्या होता है कि कॉलिशन गवर्नमेंट में ऑपोजिशन पार्टीज मिलकर, जो माइनॉरिटी पार्टीज मिलकर, उनकी आइडियोलॉजी सेम नहीं होती है, बट दे गेट टुगेदर टू मेक द गवर्नमेंट. एंड हाउ द वो अपनी आइडियोलॉजीज़ को, अपनी पॉलिसीज़ को एक साइड पर रखकर एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाते हैं कि कम से कम एक मिनिमम प्रोग्राम जिस पर सभी पार्टीज एग्री होती हैं उस समय उसको माना जाता है और उसको अपनाया जाता है, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को, और उसी के आधार पर गवर्नमेंट चलती है. आपने पॉलिटिकल सिचुएशन तेलुगु देशम पार्टी में भी देखी होगी दैट BJP लेड NDA इन 1999 एंड CPIM बैक द कांग्रेस लेड UPA इन 2004 विदाउट फॉर्मली जॉइनिंग द गवर्नमेंट. ये इन्होंने बाहर से समर्थन दिया था UPA गवर्नमेंट को, CPI और BJP ने. सो दिस वॉज द सपोर्ट विच वॉज फॉर द रीजन दैट दे डोंट वॉन्ट टू, दे वॉन्टेड टू कीप कांग्रेस आउट ऑफ पावर. सो इस कार्टून में भी आप देख सकते हैं दैट इन 1971 द कांग्रेस पार्टी, इंदिरा गांधी, शी वॉन द इलेक्शन, शी स्वेप्ट द पोल्स. एंड ऑन द अदर हैंड 1999 में कांग्रेस बाहर खड़ी है और कॉलिशन गवर्नमेंट का युग आ गया. दैट इज द ऑल opposition party, they get together to form the government. Coalition government mein, as we have seen the political situation, Telugu Desam party ne BJP-led government NDA ko 1999 mein bahar se samarthan diya tha, and moreover CPIM, it backed the Congress led UPA, United Progressive Alliance, in 2004 without formally ज्वाइनिंग द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट को ज्वाइन करन तो बगैर ही बाहर से समर्थन कई पार्टीज देती हैं. एंड दिस इज द रूट ऑफ द कॉलिशन गवर्नमेंट. कुछ पार्टीज मिलकर इकट्ठी आती हैं और कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के अंडर वो गवर्नमेंट को रन करने में हेल्प करती हैं. इफ़ यू सी दिस कार्टून आई ऑलरेडी एक्सप्लेन दैट इन 1971 इंदिरा गांधी वॉज एट हर पीक ऑफ हर पावर, शी स्वेप्ट ऑल द पोल्स. एंड ऑन द अदर हैंड 1999 में कॉलिशन सरकारों का युग हमारे इंडिया में देखने को मिलता है. सो रीजनल, जैसे कि कश्मीर में 370 आर्टिकल को हटाने से पहले गवर्नमेंट जो बनाई जाती है वो भारतीय जनता पार्टी और महबूबा मुफ्ती की पार्टी के द्वारा बनाई जाती है, और ये इन दोनों की आइडियोलॉजी में बिल्कुल ही डिफरेंस है. दोनों ही ज़मीन आसमान का आइडियोलॉजी में डिफरेंस है, बट फिर भी कॉलिशन के अंडर द पॉलिटिकल पार्टीज दे आर फॉर्मिंग द गवर्नमेंट इन इंडिया एट वेरियस स्टेप्स.
एंड इफ यू सी इंदिरा गांधी के टाइम में धड़ाधड़ जहाँ जिस स्टेट में ऑपोजिशन की सरकार है 356 आर्टिकल का इस्तेमाल करके, जैसे केरला में हुआ था मोस्ट कंट्रोवर्शियल यूज ऑफ 356, तो रीजनल पार्टीज को बर्खास्त कर दिया जाता था। अगर स्टेट में किसी एक पार्टी की सरकार है, कांग्रेस की पार्टी की सरकार है, तो ऑपोजिशन पार्टी की अगर रीजनल पार्टी की सरकार स्टेट में है तो उसको 356 आर्टिकल अंडर विच द स्टेट एमरजेंसी वॉज अनाउंस्ड बाई द प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया दैट द गवर्नमेंट इज़ नॉट रनिंग अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन्स, लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं है, तो उस कारण का बहाना देकर स्टेट गवर्नमेंट को बर्खास्त कर दिया जाता था। लेकिन आज की कंडीशन में रीजनल पार्टीज को बर्खास्त नहीं किया जाता, क्योंकि सेंट्रल की गवर्नमेंट को भी पता है कि हमें कल को इलेक्शंस में खड़े होना है, और फ्यूचर में अगर हमने रीजनल पार्टी की सरकार को स्टेट में बर्खास्त कर दिया तो हमें किसी भी तरह का सपोर्ट फ्यूचर में नहीं मिलेगा। तो देर इज़ अ कॉमन जजमेंट, वन जजमेंट हैज़ कम अकॉर्डिंग टू वन कमीशन दैट जो कॉलिशन, अगर मान लो किसी इलेक्शंस के बाद किसी को मेजॉरिटी नहीं मिलती है, तो जो कॉलिशंस इलेक्शन से पहले बनाए गए हैं उन सभी कॉलिशंस को ही इनविटेशन मिलेगा गवर्नमेंट बनाने का, विच हैव बीन मेड प्रायर टू द इलेक्शन। तो आज के डेट पर हम देखें तो मुद्दे बहुत कम हैं एंड इलेक्शंस आर जस्ट फॉट ऑन सर्टेन इश्यूज। इंडिया के डोमिनेंट फीचर्स इंडियन पॉलिटिकल पार्टीज के कौन कौन से हैं, दैट आर द मल्टी पार्टी सिस्टम कैन बी सीन फ्रॉम द साइड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इट हैज़ रिकॉग्नाइज्ड वेरियस पॉलिटिकल पार्टीज, नेशनल पॉलिटिकल पार्टी एंड द कंटेम्प्रेरी पार्टी सिस्टम दैट हैज विटनेस द पार्टी सिस्टम, बाई पार्टी सिस्टम, नेशनल और स्टेट रीजनल रीजन लेवल पर दोनों पर बाई पार्टी सिस्टम भी देखा गया है, दैट बाई पार्टीज में दो पोलराइजेशन हो जाती है, बिकॉज एट प्रेजेंट ऑल्सो वी कैन सी द देयर इज टू पोलराइजेशन ईदर टू द नॉर्थ पोल और टू द साउथ पोल। वन साइड कांग्रेस लेड पार्टीज आर देयर, ऑन द अदर साइड बीजेपी लेड पार्टीज आर देयर, एंड पोलिटिकल पार्टीज आर बिकमिंग मेनी मेनी मच मच कॉम्पिटिटिव, एंड लोगों के पास पोलिटिकल पार्टीज में मुद्दे बहुत कम हैं, एंड इलेक्शंस आर फॉट ऑन द स्लोगन्स, कई स्लोगन्स पर, जैसे कि पहले दिया गया, दैट आई एक्सप्लेन इन द नेक्स्ट पॉइंट। रीजनल पोलिटिकल पार्टीज हैव कम टू प्ले अ वाइटल रोल इन द फॉर्मेशन ऑफ द गवर्नमेंट एट द सेंटर, एज ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड यू कि पहले 356 की धारा का इस्तेमाल करके धड़ाधड़ राज्यों की सरकारों को गिराया जाता था, बट अब सेंटर की गवर्नमेंट को भी पता है कि अगर मुझे फ्यूचर में स्टेट गवर्नमेंट के स्टेट रीजनल पार्टीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, वो मुझे सपोर्ट करेंगी, तो ऐसी कंडीशन में मुझे उनकी सरकारों को भी कायम रखना पड़ेगा, उनको बर्खास्त नहीं कराना पड़ेगा। सो दीज वर द फीचर्स ऑफ द इंडियाज पार्टी सिस्टम। वन मोर फीचर दैट नाउ इलेक्शंस इज फॉट नॉट अमंग द पार्टीज बट कॉलिशन ऑफ द पार्टीज, और लो पार्टीज की कॉलिशन होती है, और जो पोलिटिकल पार्टीज है दे डू नॉट हेजिटेट इन ब्रेकिंग द कॉलिशंस। फॉर एग्जाम्पल इन महाराष्ट्र यू कैन सी दैट बीजेपी एंड शिवसेना दे केम टुगेदर, दे फॉट टुगेदर द इलेक्शंस, एंड आफ्टर द इलेक्शंस वर रिजल्ट वर डिक्लेयर आफ्टरवर्ड्स दे वेंट अगेंस्ट ईच अदर। तो बीजेपी सेपरेट हो जाती है और शिवसेना वहाँ पर गवर्नमेंट एनसीपी को मिलकर बनाती है। सो पार्टीज दे डू द कॉलिशंस एंड शॉर्ट टर्म इलेक्टोरल गेन्स आर सीन, एंड मोर ओवर ऑन द अदर साइड इलेक्टोरल गेन्स आर फॉर शॉर्ट टर्म, यही नहीं कि 15-20 या 25 सालों के लिए कॉलिशंस बनाए जाते हैं, एक सिंगल इलेक्शन को ध्यान में रखकर कॉलिशंस बनाए जाते हैं, एंड पार्टीज आर मोस्टली फोकसिंग ऑन द इशूज दैट विल हेल्प देम टू गार्नर द वोट्स। सर्टेन स्लोगन्स आर गिवन लाइक इन 1970 गरीबी हटाओ, इंदिरा इज इंडिया इन 1980s, टेकिंग इन टू द 21st सेंचुरी अंडर राजीव गांधी इन 1980s, बीजेपी इंडिया शाइनिंग द
That was the slogan from BJP party, and feel good from Congress side. And in 2009, Aam Aadmi slogan was given in by the parties of India. So these were the various slogans that on various slogans the elections are fought, and afterwards they form the government, and moreover the political parties, they fight among the other political parties, but coalitions are seen because no single party is able to get the majority. So that is why they join hands with others and form the government. So this is all with the topic. Thank you. Have a nice day.